कोरोना जैसे बीमारी का निजात और सर्दी खांसी बुखार आत्मा भाई का एक कहानी। सर्दी खांसी ये दोनों बड़ और छोट भाई है। सर्दी भाई खांसी भाई से कहता है, खांसी भाई ये बुखार भाई है ना, बड़ा डेंजर है, पूरे शरीर को तोड़ देता है। जब बुखार आता है तो शरीर में एक अग्नि पैदा कर देता है। यह बात सुन के बुखार भाई सर्दी भाई खांसी भाई से कहता है, बुखार भाई कहता है, मैं तो सिर्फ देह हाथ में दर्द देता हूं और शरीर में अग्नि प्रज्वलित करता हूं, लेकिन तुम तो सर्दी भाई और खांसी भाई मनुष्य के गले पे प्रभाव डालते हो, जिससे आत्मा असंतुष्ट हो जाती है, मरने के कगार पे हो जाती है, उसकी सांसें बंद हो जाती है। इतना ही देर में आत्मा भाई शरीर से निकल के आता है और बुखार भाई से कहता है, बिल्कुल सत्य कहते हैं बुखार भाई, ये सर्दी भाई और खांसी भाई तो हमें गले पे ही प्रहार करता है। इन चारों के बुखार भाई आपका और खांसी भाई सर्दी भाई सबका मुक्ति दिलाने वाला एक संसार में है, युज्जन योगी जी महाराज। ये सर्दी भाई से और खांसी भाई से बुखार भाई से निजात दिलाकर शरीर को स्वस्थ करता है। अगर आप चाहते हैं इस चीज को देखना तो सर्दी भाई खांसी भाई बुखार भाई आप मेरे साथ चलिए युज्जन योगी जी महाराज के पास। आपको दिखाता हूं जो आप लोग कैसे खत्म कर देते हैं अपनी जप मंत्र जप का ज्ञान से। अगर इच्छा है सर्दी भाई बुखार भाई खांसी भाई तो चलिए। सर्दी भाई बुखार भाई खांसी भाई तीनों तैयार हो गए, आत्मा भाई के साथ चले अब युज्जन योगी महाराज के पास। आत्मा भाई सर्दी भाई खांसी भाई बुखार भाई चारों व्यक्ति ने युज्जन योगी जी महाराज का प्रणाम किया। प्रणाम युज्जन योगी जी महाराज, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् भाग् भवेत्। चारों का कल्याण हो। इस प्रकार से युज्जन योगी जी महाराज ने चारों को आशीर्वाद दिया। अब पूछते हैं तुम लोग कैसे यहां आए हो? तो मैं आपसे मुक्ति पाना चाहता हूं। सर्दी भाई
खांसी भाई, बुखार भाई और मैं आत्मा भाई। आपसे यह रहस्य जानने का कोशिश करने आया हूं कि आप जो मंत्र जप का ज्ञान देते हैं, कैसे सर्दी, खांसी, बुखार और सांस जो फूलता है यह खत्म हो जाए। इसकी प्रमाण के लिए मैं चारों गोरा आपके समीप आया हूं। युज्जन युग जी महाराज कहे, ऐसी बात है तो ठीक है, तुम लोग चारों बैठ जाओ। जिस प्रकार से मैं बैठा हूं उस प्रकार से तुम चारों बैठ जाओ। जैसे जैसे मैं कहूंगा तुम सिर्फ उसी प्रकार से करते जाना। अभी तुमको मालूम हो जाएगा मैं जो बताने जा रहा हूं उस चीज को करने से, उस मंत्र जाप की साधना से कैसे तुम चारों की छुट्टी हो जाता है। सर्दी, खांसी, बुखार और आत्मा भाई कहते हैं, ठीक है गुरुजी, आराम कीजिए। गुरुजी कहते हैं, फिर से समझ लो, मैं जिस प्रकार से कहता हूं उसी प्रकार से करते जाना। तुम्हें खुद एहसास होगा जो तुम चारों की छुट्टी किस प्रकार से होता है। ठीक है गुरुजी। सर्दी, खांसी, बुखार, आत्मा भाई बोला। तो चलो अब मैं शुरू करता हूं। सबसे पहले तुम पंचा अक्षर मंत्र नमः शिवाय का जप का मैं रहस्य बता रहा हूं। इस प्रकार से तुम जिस मंत्र को जप करते हो उस मंत्र के द्वारा भी शरीर के अनेक व्याधियां मुक्त हो जाती है। तो चलो मैं नमः शिवाय मंत्र का जप से किस प्रकार तुम चारों का छुट्टी होता है, अब वह चीज जानो। जैसे बैठे हो उसी अवस्था में बैठे रहना। अब तुम अपनी आंखें को मूंद लो। सर और अपनी आंखें को एक चादर से ढक लो। अब तुम नमः शिवाय मंत्र तुम लोग चारों पढ़े लिखे हो ना। सर्दी, खांसी, बुखार, आत्मा बोला, जी महाराज। तो चलो शुरू करते हैं। नमः शिवाय। इस मंत्र को तुम अपने मन में जप करना शुरू कर दो। मुंह से केवल बोलना नहीं है, श्वास के साथ अंतर्मुख से मानसिक जप के द्वारा तुम अपने सिर्फ मुख में नमः शिवाय मंत्र का जप करो। नाभि के नीचे नमः, नाभि के नीचे न, उसके नीचे म, और कंठ से नाभि तक शिवाय, सहर्षिकार सी वक्रवाय। नाभि से नीचे नमः और कंठ से नाभि के बीच में शिवाय। इस चीज को, इस मंत्र को तुम नमः शिवाय मंत्र जप करते रहो और नाभि से नीचे नमः और कंठ से नाभि तक शिवाय अक्षर को
देखते जाओ और मंत्र को जप करते रहो। तुम्हारी निगाह कहीं अलग नहीं जाना चाहिए। तुम इस मुद्राओं को सिर्फ अपने मंत्र को देखते जाओ और उच्चारण करते जाओ। इस प्रकार से तुम 21-51 बार मंत्र को जप करते हुए इस चीज को तुम्हें उस मंत्र को देखते रहना है। अपनी निगाहें इधर उधर मत भटकना। सिर्फ उस मंत्र को पढ़ते जाओ और अपने निगाहें उस मंत्र के प्रत्येक अक्षर पे ध्यान से गौर से देखो। इस प्रकार से देखते जाना। अब मैं आगे के मंत्र दोहराता हूं। नमः शिवाय शिव स्वरूपाय नमः। अब नमः शिवाय शिव स्वरूपाय नमः आगे जो मैं बोला हूं, इस अक्षर को, प्रत्येक अक्षर को गौर से देखते जाओ और बोलते जाओ। नमः शिवाय शिव स्वरूपाय नमः। अंतर्मुख में बोलना नहीं है, सिर्फ इस शब्द को मुख से बोलते और देखते चले जाओ। देखते चले जाओ, देखते चले जाओ, देखते चले जाओ, बोलते चले जाओ, देखते चले जाओ, बोलते चले जाओ, देखते चले जाओ, बोलते चले जाओ। इस प्रकार से जब कुछ देर तुम करोगे, 10 मिनट 5 मिनट, तो तुम्हारे भीतर के अब तुम अपने मंत्र की बस में हो जाओगे। तुम अपने शरीर को भूल जाओगे। इस प्रकार से तुम्हें देखते जाना है, उसको जप करते जाना है। जब तुम अपने शरीर को भूल जाओगे, तब तुम्हारे शरीर के स्वतः अंग, हाथ पैर गर्दन झुकने लगेंगे, स्वतः फड़फड़ाने लगेंगे, स्वतः ऊर्जावान हो जाएंगे। इस प्रकार से करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ। जब तुम्हारा सर, अपने शरीर को तुम भूल जाओगे, मंत्र जाप पर तुम्हारे निगाहें चलता रहेगा, तो तुम्हारा शरीर स्वतः जमीन पे सट जाएगा। तुम झुक जाओगे। इस प्रकार से प्रतिदिन के रियाज करोगे तो साक्षात तुम्हें ब्रह्म की प्राप्ति होगी। क्या ऐसा तुम्हें फील हो रहा है? नमः शिवाय शिव स्वरूपाय नमः। इस प्रकार से तुम जब प्रति रोज करोगे तो तुम्हारा शरीर स्वतः ऊर्जावान हो जाएगा और तुम्हारे शरीर के अंदर से सर्दी, खांसी, बुखार, ये सांस फूलने की समस्या है, स्वतः खत्म हो जाएगा। दुनिया की सबसे बेहतरीन मंत्र जाप का रहस्य है। क्या तुम ऐसा महसूस किए हो? जी महाराज, अब मुझे आज्ञा दे, मैं आपका मंत्र जाप की विद्या से सहमत हूँ। यह ज्ञान वाकई अलौकिक है। यह अनेक बीमारियों को दूर करने वाला है। प्रत्यक्ष में मैंने देखा सर्दी, खांसी, बुखार और सांस फूलने की समस्या कैसे भाग जाती है। इस प्रकार से आप इस चीज को अध्ययन करेंगे तो साक्षात ब्रह्म की ज्ञान की प्राप्ति होगी, आनंद की अनुभूति होगी और जीवन में जैसी मुकाम अर्जन करना चाहते हैं, इस मंत्र जाप की साधना से ज्ञान लेकर आप वह चीज अर्जन कर सकते हैं। तो इन्हीं चंद शब्दों के साथ मैं फिर आपसे आगे मिलूंगा। तब तक के लिए ईजन योगी जी का नमस्कार।